हेलो अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो जैसा कि आप लोगों ने पिछले व्लॉग में देखा होगा कि हमारे घर का लेंटर जी डाल चुका था। लेंटर डाल के और ऊपर जंगले वगैरह भी तैयार हो चुके हैं और उसके पीछे मोमटी भी तैयार हो चुकी है। वो चेक करो, अभी उसका जी लेंटर डालना मोमटी का। तो हमारी से चार दीवारी भी हो चुकी है जी प्लस्तर, चेक करो। और साथ साथ अंदर बजट भी डाल रहे हैं क्योंकि कल परसों मशीन आनी है लेंटर वाली और इसको ये पक्का करना है, तो प्लस्तर भी हो रहा है साथ साथ। तो भी चलते हैं जी अंदर, साथ साथ बिजली का काम भी हो रहा है और उसके बाद चेक करवाते हैं चेक और चलते हैं जी अंदर। साथ सेंट्री का काम भी हो रही है जी, बिजली के बोर्ड वगैरह भी लग चुके हैं। और इधर से जाते हैं जी ऊपर। और ये है जी चेक। और ये पीछे वाली भी दीवारें हो चुकी हैं प्लस्तर। आज वाली ये वाली प्लस्तर हुई है। और ये है जी सामने गटर बना के उसमें पानी डाल दिए। तो इधर ही हमारे किचन का भी थोड़ा बहुत काम हो चुका है। ये जगह उस दिन सेंट्री वाले आए थे, ये पैप वगैरह लगा के गए हैं। और इधर भी पीछे भी। तो अभी चलते हैं जी छत की तरफ, तो जाके आपको दिखाते हैं। और इधर भी वॉशरूम बननी है, उसका भी काम हो चुका है। और इधर दीवार बनेगी और बाकी सारा पीछे हो चुका है जी सेंट्री का फुल काम। और ये आ चुके हैं, ये है जी मोमटी, इसका भी लेंटर डलना है। तो चलते हैं जी ऊपर। और वो है जी सामने रोड। ऊपर से हो गया जी वापस नीचे की तरफ आ चुके हैं। जो अभी आपको मैं दिखाता हूँ, जो जो चार दीवारी का बाहर से डिज़ाइन बना है वो भी प्लस्तर हो चुका है, वो चेक करवाता हूँ। और ये चेक, ये वाला हो चुका है और ये वाला रह गया, ये सुबह करनी है। और इधर लगना है जी मेन गेट। तो आज है जी दूसरा दिन, तो मैं आ चुका हूँ जी अपने छाती की तरफ। तो चेक करो जी, आज किस तरह का मौसम है। बहुत ज़्यादा गर्मी थी, अभी थोड़े से बादल वगैरह बने हुए हैं, क्या पता रात को बारिश वगैरह ना हो। तो इस टाइम मैं आ चुका हूँ जी छत पे भी इस टाइम बहुत ज़्यादा गंद है, ईंटें हैं। तो इधर भी चेक करो और इधर भी। और इसका भी लेंटर भी डलना है। कल आ रही है जी मशीन लेंटर वाली, क्योंकि इधर पक्का करना है, कच्चा करना है, तो इसलिए मशीन आ रही है कल। तो इधर से जी हमारे सेन की तरफ कितना बड़ा सेन लग रहा है। तो अभी नीचे आए हुए हैं जी, बिजली वाले भी इधर ही हैं, तो सेंट्री वाले भी इधर है, क्योंकि कल मशीन आनी है। इस वजह से मशीन से पहले जो नीचे वाला काम है वो वाला करना है, इस वजह से अभी तक इधर ही छुट्टी निकाली गई है। तो भी आपको चेक करवाता हूँ आज क्या क्या काम हुआ है और क्या क्या नहीं हुआ। तो मैं आ चुका हूँ जी नीचे। तो इधर चेक करो जी, बिजली के पैप वगैरह कितने ज़्यादा लगे हुए हैं इधर।
ये चेक करो, एक पाइप उधर जा रहा है, बाकी सारे इधर आ रहे हैं। तो आज बिजली का काम भी हो रहा है, तो आपको भी सैनिटरी का काम चेक करवाता हूँ जो कुछ आज है। अच्छा, ये एक पाइप ये भी यार डाल लो। आज ये वाला की है वो सामने बाहर तक, और ये वाली सारी दीवार हो चुकी है जी प्लस्तर। तो मैं आ चुका हूँ जी इस टाइम बाहर, तो चेक करो बाहर वाली दीवार भी हो चुकी है जी हाफ प्लस्तर। ये वाला एक बॉक्स हो चुका है, बाकी डिज़ाइन वगैरह हो चुका है। बस ये वाले 3 जाएंगे, वो कल आगे करेंगे और फिर बाकी आगे करेंगे। तो इधर जी गहरा भी फुल डाल चुका है, कल हाफ डाला था, आज फुल डाल चुका है क्योंकि कल लेंटर वाली मशीन आनी है। तो अभी बिजली के पैप वगैरह भी नीचे डाल दिए, जो बाहर से मेज तार लानी है वो नीचे उसके लिए नीचे पैप डाल दिए हैं। तो उम्मीद करते हैं आपको ये व्लॉग पसंद आया, कर लाइक सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं आपको नेक्स्ट व्लॉग में। ओके, अल्लाह हाफिज़।